जब पानी नहीं था तो मारा क्यों बे? आतंक का दूसरा नाम बाबू भाई, 2 साल 20 रॉबरी। लेकिन ये साला कर क्या रहा है यहाँ पे? लेकिन एक सेकंड, चोर है बहन का लोड़ा है। तो चलिए शुरू करते हैं। भाग जो रहा है यहाँ पे। कौन है बे तू? भाई यहाँ पे क्या हो रहा भाई? भाई तुम लोगों के बैग में हमने एक स्पीकर डाला था। बात नहीं रहे। जब हम पादे नचे तो तुम हमको मारा क्यों रे? मेरे साथ अन्याय हुआ है। मैं गाली नहीं दे सकता। नहीं, गाली नहीं देना।